नमस्कार दोस्तों, टीम DSR7 से मैं CR प्रजापति फ्रॉम बेसवाड़ी नागौर से। और मेरे साथ है मेरा लिटिल स्टार मिस्टर देवांशु प्रजापति। अब ये खुद ही बताएगा कि इसको क्या तकलीफ थी, कितने दिन से थी, कहाँ कहाँ अपने इसका ट्रीटमेंट लिया। पूरी कहानी ये खुद ही बताएगा अपनी जुबानी से। बताओ देवांशु। मेरे को सांस फूलने और खांसी की बीमारी है। जब मैं छोटा था तब से ही ये बीमारी है और मेरी मम्मी को भी ये बीमारी है। और मैंने यहाँ बेसरौली से, मकराना से, अजमेर से, जयपुर से और परबसर से बहुत दवाइयाँ ली पर कुछ फर्क नहीं पड़ा। फिर बाद में मैंने AWPL की ये प्रोडक्ट लिए, कफ डॉग, नोनी डॉग, कार्डियो डॉग और किड डॉग। इनसे मुझे बेहतर रिजल्ट मिला है। मैं पिछले 3 महीनों से मैं और मेरी मम्मी यही प्रोडक्ट ले रहे हैं। और कितने % रिजल्ट आया है? 100% रिजल्ट आ चुका है। अब मेरा बिल्कुल ही सांस नहीं फूलता और ना ही खांसी आती है। जो ये वीडियो देख रहे हैं उनको क्या बोलना चाहोगे आप? मैं तो ये बोलना चाहूंगा कि आयुर्वेद को अपनाए, पैसा और जिंदगी दोनों बचाएं। और हमारी कंपनी के रचयिता महागुरु मिस्टर संजीव सर को क्या कहना चाहोगे आप इसके बारे में? मैं तो उनको बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूंगा। बोल दिया। जय आयुर्वेद।